खुदा की बनाई ऐसी मखलूक जो आपके होश उड़ा देगी। यारो इमेजिन करो कि अगर आपको स्टैचू बना दिया जाए तो आप कितनी देर तक बिना हिले रह सकते हैं। जाहिर है बहुत ही कम समय के लिए, क्योंकि ये एक बहुत ही डिफिकल्ट काम है। लेकिन मेरे दोस्तों, लीफ इंसेक्ट खुदा की एक ऐसी क्रिएशन है जो बिल्कुल भी मूव नहीं करती। इन्हें देखकर आपको लगेगा कि ये कोई पत्ता है। दरअसल मासूम सा दिखने वाला ये क्रीचर बहुत से परिंदों और जंगली जानवरों का फेवरेट खाना है, इसीलिए इसे अपनी जान बचाने के लिए ऐसा करना पड़ता है। जरा सा भी खतरा महसूस होने पर लीफ इंसेक्ट बिल्कुल स्टैचू बन जाते हैं और इनकी बॉडी भी बिल्कुल पेड़ के किसी पत्ते जैसी होती है, जिसकी वजह से इन्हें देखना बहुत ही मुश्किल हो जाता है। सच में खुदा